नमस्ते दोस्तों, मैं सोनिया गोयल ई कुंजी चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, बदलते मौसम के कारण अक्सर सबसे पहले गले में दर्द की प्रॉब्लम शुरू होती है, लेकिन गले के दर्द की इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आज जो नुस्खा मैं बता रही हूँ, उससे ये प्रॉब्लम तुरंत ठीक हो जाती है। गले के दर्द के साथ साथ खांसी हो जाए और ऐसा लगने लगे कि गला अंदर से छिलने लगा है, तो भी इस नुस्खे से तुरंत फायदा होता है। गले में दर्द और गले में होने वाले तेज इन्फेक्शन के कारण खांसी जुकाम होकर सांस लेने में तकलीफ के साथ बुखार आ जाता है, तो भी ये नुस्खा एक जादू की तरह काम करता है। गले के दर्द के इस नुस्खे को बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक नींबू और मैं इस नींबू को आधा काट लेती हूँ। तो अब हम इस आधे नींबू का रस निकाल लेंगे। अब हम लेंगे शहद और इसकी 1 चम्मच भरकर इसे नींबू के रस में डाल लेंगे और फिर इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि ये इकसार हो जाए। बस बन गया नुस्खा। इसको इसी तरह बना लेना है और बनाकर पूरा का पूरा एक बार में खा लेना है। इसके ऊपर पानी नहीं पीना है। इसे आप दिन में कभी भी ले सकते हैं और इसको खाने के आधे घंटे बाद तक आपको कुछ भी नहीं खाना पीना है, क्योंकि ये गले के अंदर लेप की तरह लगकर गले के इन्फेक्शन और दर्द को तुरंत खत्म कर देगा। ज्यादा तेज इन्फेक्शन वाले लोग इसे 2-3 दिन तक रोजाना दिन में 2 बार यानी एक बार सुबह और एक बार शाम को लेंगे, तो उनका भी गले का दर्द, खांसी वगैरह सब ठीक हो जाएगी। इस नुस्खे के साथ साथ गले के दर्द में कुछ सावधानियां भी रखनी चाहिए, जो मैं अब बता रही हूँ। मिर्च मसालेदार स्पाइसी फूड नहीं खाना है। सूखी चीजें जैसे बिस्किट, सूखे टोस्ट, ड्राई फ्रूट्स वगैरह नहीं खाएं। गर्म खिचड़ी और वेजिटेबल सूप बनाकर पीना चाहिए। हल्का गर्म पानी पूरे दिन थोड़ा थोड़ा करके पीते रहना बहुत अच्छा है। आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए ई कुंजी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।